आपके भी आईफोन में जब कॉल आती है तो आपको वॉइस प्रॉब्लम होती है, तो आज मैं उसका सॉल्यूशन बताऊंगा। जब भी किसी की आप कॉल रिसीव करें तो सबसे पहले आपको वॉल्यूम से अप बटन से वॉल्यूम फुल कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट सेटिंग है, आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको ऑप्शन दिख रहा होगा एक्टिविटी, आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद आपको टच पर टैप करना है। टच पर टैप करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको दिख रहा होगा कॉल ऑडियो, इस पर आपको टैप करना है। आपका ये ऑटोमेटिक पे होना चाहिए, ना कि स्पीकर ब्लूटूथ हैंडसेट इस पर किसी पे नहीं होना चाहिए, आपका ऑटोमेटिक पे होना चाहिए। उसके बाद आपको बैक आना है, आपको एक्टिविटी में ही रहना है, आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको हेयरिंग डिवाइस इस पर टैप करना है। उसके बाद हेयरिंग एंड कैपेबिलिटी ये आपका ऑफ होना चाहिए। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको एक्टिविटी में ही रहना है। आपको ऑडियो एंड वर्चुअल इस पर टैप करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में दिख रहा होगा फ़ोन नॉइस कैंसिलेशन, ये आपका ऑन होगा, आपको इसे ऑफ करना है। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको और बैक आना है। उसके बाद आपको जनरल में आना है। जनरल में आने के बाद आपको अपना सॉफ्टवेयर अपडेट देखना है, जो आपका लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए। थोड़ा टाइम ले रहा है। ये देखिए मेरा iOS 15.5 पे लेटेस्ट अपडेट वर्जन है, आपका भी लेटेस्ट अपडेट वर्जन होना चाहिए। कभी कभार सॉफ्टवेयर से भी प्रॉब्लम होने लगती है जब कॉल आती है तो वॉइस में। उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको ऑप्शन दिख रहा होगा ट्रांसफ़र और रीसेट आईफोन, आपको इस पर टैप करना है। आपको दिख रहा होगा रीसेट और इरेज ऑल कंटेंट, आपको रीसेट पर टैप करना है। अब आपको कुछ ऑप्शन दिख रहे हो, ऑल रीसेट सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग, आपको रीसेट ऑल सेटिंग इस पर टैप करना है। अपना पासकोड डालना है। उसके बाद आपको अपना आईफोन रीसेट कर देना है। रीसेट कर देने के बाद आपके आईफोन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जो वॉइस प्रॉब्लम आ रही थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।